आज से 40 से 50 मिलियन साल पहले इंडियन और यूरेशियन प्लेट में एक टकराव हुआ। इस टकराव के रिजल्ट में हिमालयन रेंज बने थे जो दुनिया के सबसे ऊंचे माउंटेन रेंज। पर क्या आपको पता है ऐसे ही टेक्टोनिक मूवमेंट्स अफ्रीका में देखने को मिले हैं। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट जो सोमालियन और अफ्रीकन प्लेट से मिलकर बना है, वहाँ पर ये दोनों प्लेट अपने आप से दूर जा रही है, जिसके कारण पूरे अफ्रीका में ऐसी बड़ी बड़ी दरारें देखने को मिल रही है। अगर ये मूवमेंट ऐसे ही चलते रहे तो अफ्रीका में जल्द ही एक नया समुद्र देखने को मिलेगा। कुछ साइंटिस्ट का तो ऐसा भी मानना है कि अगर ये मूवमेंट्स ऐसे ही चलते रहे तो जो अफ्रीका की सोमालियन प्लेट है वो इंडियन प्लेट से टकरा जाएगी, जिसके चलते आपको महाराष्ट्र और केरला जैसे कोस्टल स्टेटों में भी कश्मीर जैसी बर्फ देखने को